नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल गुरुजी मंत्रा में। हे गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इंग्लिश के चैप्टर नंबर 3 टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग के पार्ट नंबर 2 द ब्लैक एरोप्लेन, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। The moon was coming up in the east behind me, and stars were shining in the clear sky above me. There was not a cloud in the sky. I was happy to be alone, high above the sleeping countryside. I was flying my old Dakota aeroplane over France back to England. I was dreaming on my holiday, looking forward to being with my family. I looked at my watch, 1:30 in the morning. तो राइटर हमें बताते हैं कि मेरे पीछे ईस्ट डायरेक्शन में मून राइज हो रहा था और मेरे ऊपर का जो आकाश है वह साफ था, उसमें तारे चमक रहे थे, उसमें कोई भी बादल नहीं था। तो यहाँ पे राइटर हमें बताते हैं कि वे अपने ओल्ड डेकोटा एरोप्लेन से फ्रांस से इंग्लैंड जा रहे थे और वे अकेले उस स्लीपिंग कंट्री साइड के ऊपर से जाने में बहुत खुश महसूस कर रहे थे। वे अपनी छुट्टियों के बारे में सोच रहे थे और अपने परिवार के साथ मिलने की उत्सुकता से प्रतीक्षा कर रहे थे। जब उन्होंने अपनी घड़ी में देखा तो सुबह के 1:30 बज रहे थे। I should call Paris control soon, I thought. As I looked down past the nose of the aeroplane, I saw the light of a big city in front of me. I switched on the radio and said, Paris control, Dakota DS088 here. Can you hear me? I am on the way to England. Over. तो राइटर हमें बताते हैं कि उन्होंने सोचा कि उन्हें अब जल्दी से पेरिस कंट्रोल से बात करनी चाहिए, और जब उन्होंने अपने प्लेन से नीचे देखा तो उन्हें आगे की ओर एक बड़े शहर की रोशनी दिखाई दी। तो उन्होंने अपने रेडियो के बटन को दबाया और बोला, पेरिस कंट्रोल, यह डेकोटा DS088 है। क्या आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं? मैं इंग्लैंड की तरफ अपने रास्ते पर हूँ। ओवर। The voice from the radio answered me immediately. DS088, I can hear you. You out to turn 12° west now. DS088, over. I checked the map and the compass, switched over to my second and last fuel tank, and turned Dakota 12° west toward England. I will be in time for breakfast. I thought, a good big English breakfast. Everything was going well. It was an easy flight. रेडियो पर से आवाज़ ने तुरंत मुझे उत्तर दिया, DS088, मैं आपकी आवाज़ सुन सकती हूँ। आपको 12° वेस्ट की तरफ घूम जाना चाहिए। DS088, ओवर। तब मैंने अपने कंपास और मैप को देखा और अपनी दूसरी और अंतिम तेल की टंकी को स्विच दबाकर चालू किया और डेकोटा को 12° वेस्ट की तरफ घुमाया। तब मैंने सोचा, मैं नाश्ते के समय इंग्लैंड पहुंच जाऊंगा। एक बढ़िया बड़ा अंग्रेजी नाश्ता करने को मिलेगा। हर चीज़ ठीक जा रही थी और वह एक बहुत आसान उड़ान थी। Paris was about 150 kilometers behind me. I saw the clouds, storms, clouds. They were huge. They looked like black mountains standing in front of me across the sky. I knew I could not fly up over them, and I did not have enough fuel to fly around them to north or south. तो यहाँ पे राइटर हमें बताते हैं कि वह लगभग पेरिस से 150 किलोमीटर आगे आ चुके थे जब उन्हें तूफ़ानी बादल दिखाई देते हैं। वे बहुत बड़े थे, जैसे कि आकाश में काले पहाड़ों जैसे लग रहे थे। मैं जानता था कि मैं उन काले तूफ़ानी बादलों के ऊपर से उड़ता हुआ नहीं जा सकता था। मेरे पास इतना तेल भी नहीं था कि मैं उनके उत्तर या दक्षिण दिशा की ओर तरफ उड़ता जा सकूं। I ought to go back to Paris, I thought, but I wanted to get home. I wanted that breakfast. I will take risk, I thought, and flew that old Dakota straight into the storm. Inside the clouds, everything was suddenly black. It was impossible to see anything outside the aeroplane. The old aeroplane jumped and twisted in the air. I looked at the compass. I could not believe my eyes. The compass was turning round and round.
It was dead. It would not work. The other instruments were suddenly dead too. I tried the radio. तो यहाँ पे हमारे राइटर सोचते हैं कि मुझे घर वापस चले जाना चाहिए, यानी पेरिस वापस चले जाना चाहिए, लेकिन वे अपने घर जाना चाहते थे। उन्हें वह इंग्लिश ब्रेकफास्ट करना था, तो उन्होंने सोचा कि मैं जोखिम उठाऊंगा और पुराने डेकोटा को सीधे तूफान में उन्होंने उड़ा दिया। बादलों में हर जगह काला काला दिख रहा था उन्हें। वायुयान यानी कि उनका जो प्लेन है उससे बाहर देखना लगभग नामुमकिन था। जब उन्होंने अपनी कंपास की ओर देखा तो उन्हें अपनी आंखों पे भरोसा नहीं हुआ। कंपास घूम रहा था चारों ओर, उसकी सुई काम नहीं कर रही थी। वह मर चुका था, यानी कि वह कंपास खराब हो चुका था और दूसरी चीज़ें भी काम नहीं कर रही थीं। और जब उन्होंने रेडियो को देखा, Paris control, can you hear me? There was no answer. The radio was dead too. I had no radio, no compass, and I would not see where I was. I was lost in the storm. Then, in the black hole, clouds quite near me, I saw another aeroplane. It had no light on its wing, but it could see it flying next to me through the storm. I would see the pilot face towards me. I was glad to see another person. He lifted one hand and waved. तो यहाँ पे हमारे राइटर घबरा जाते हैं और बोलते हैं, पेरिस कंट्रोल, क्या आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं? तो पेरिस कंट्रोल से कोई उत्तर नहीं आया और रेडियो भी उनका ख़राब हो चुका था। तो मेरे पास कोई रेडियो नहीं था, उनके पास कोई कंपास नहीं था और वे कहाँ थे उन्हें ये भी नहीं पता था। तो उन्होंने देखा कि वे तूफ़ान में खो चुके हैं। तभी उन्होंने काले बादलों में से एक दूसरे प्लेन को देखा जो कि उनकी ओर आता हुआ दिखाई दे रहा था, जिसके पंखों पे कोई भी लाइट नहीं था। राइटर को जब एक दूसरा प्लेन दिखता है तो उन्हें एक और व्यक्ति को उस स्टार में देखकर उन्हें काफ़ी खुशी होती है और उस दूसरे पायलट ने अपने एक हाथ को उठाया और हिलाकर इशारा किया कि Follow me, he was saying, follow me. He knows that I am lost. I thought he's trying to help me. He turned his aeroplane slowly to the north in front of my Dakota so that it would be easier for me to follow him. I was very happy to go behind the strange aeroplane like an obedient child. तो उस दूसरे पायलट ने राइटर को अपने हाथ के इशारे से बताया कि मेरे पीछे चले आओ। तो राइटर सोचता है कि मुझे ऐसा लगता है कि उस दूसरे पायलट को पता है कि मैं इस स्टॉर्म में खो चुका हूँ और वह मेरी हेल्प करना चाहता है। उसने अपने प्लेन को मेरे डेकोटा के सामने लाकर नॉर्थ डायरेक्शन में आराम से मोड़ दिया ताकि मैं उसके प्लेन को आसानी से फॉलो कर सकूं और मैं एक ओबीडिएंट चाइल्ड की तरह उसे फॉलो करता हुआ बहुत खुश था। After half an hour, the strange black aeroplane was still in front of me in the clouds. Now there was only enough fuel in the Dakota last tank to fly for 5 or to 10 minutes more. I was starting to feel frightened again, but then he started to go down and I followed through the storm. Suddenly, I came out of the clouds and saw two long straight lines of light in front of me. It was a runway, an airport. I was safe. I turned to look my friend in the black aeroplane, but the sky was empty. There was nothing there. The black aeroplane was gone. I could not see it anywhere. वह ब्लैक एरोप्लेन लगभग आधे घंटे तक डेकोटा के सामने उड़ रहा था और अब उस पुराने डेकोटा में सिर्फ इतना ही तेल बचा था कि वह 5 से 10 मिनट ही उड़ सकता था। और अब यहाँ पर हमारे राइटर को डर लगने लगता है, लेकिन वह प्लेन नीचे जाने लगता है और हमारे राइटर देखते हैं कि वे तूफ़ान से बाहर चले आते हैं और राइटर को अपने सामने बहुत ज़्यादा रोशनी दिखाई देती है और राइटर देखते हैं कि वह एक हवाई अड्डा है और वह और कुछ नहीं बल्कि एक रनवे है। और अब राइटर को बहुत सेफ महसूस हो रहा था और वह अपने ब्लैक एरोप्लेन के साथी को देखने के लिए जब पीछे मुड़ते हैं तो वह ब्लैक एरोप्लेन जा चुका था।
I landed and was not sorry to walk away from the old Dakota near the control tower. I went and asked a woman in the control center where I was and who was the other pilot. I wanted to say thank you. तो राइटर बताते हैं कि मैं उस स्टॉर्म से बाहर निकल गया और उस रनवे पे लैंड कर गया और मुझे कोई अफसोस नहीं था। अब राइटर कहते हैं कि मैं कंट्रोल टावर के पास जाता हूँ अपने डेकोटा को छोड़कर और कंट्रोल केंद्र पर जाकर एक औरत से पूछता हूँ कि मैं कहाँ पे हूँ और वह दूसरा पायलट यानी प्लेन चलाने वाला कहाँ पे है। मैं उसे धन्यवाद कहना चाहता हूँ जिसने मेरी सहायता की। Another aeroplane up there in the storm. No other aeroplane were flying tonight. Yours was the only one I could see on the radar. So who helped me to arrive there safely without a compass or a radio and without any more fuels in my tank? Who was the pilot on the strange black aeroplane flying in this storm without lights? तो कंट्रोल टावर की जो लेडी है वह हमारे राइटर को हैरानी से देखती है और बोलती है कि इस तूफान में दूसरा एरोप्लेन नहीं, मैंने तो नहीं देखा, केवल तुम्हारा ही एक ऐसा प्लेन था जो मुझे रडार पर दिखाई दे रहा था। तो राइटर हमारा सोचता है कि तब वह ब्लैक एरोप्लेन कौन चला रहा था जिसने मेरी मदद की, जबकि मेरे पास उस वक्त ना तो कंपास था ना रेडियो था और मेरे फ्यूल टैंक में इतना तेल भी नहीं था कि मैं 5 से 10 मिनट से ज़्यादा उड़ सकूं। राइटर सोचता है कि वह ब्लैक एरोप्लेन कौन चला रहा था जिसके पास रोशनी नहीं थी, मतलब उसके विंग्स पर रोशनी नहीं थी। तो आप लोग को क्या लगता है कि वह ब्लैक एरोप्लेन कौन चला रहा था और वह ब्लैक एरोप्लेन कहाँ गया? इस आंसर को कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। Thanks for watching. Hope you like this video. Please like, share to your friends and subscribe my YouTube channel Guruji Mantra. And also don't forget to hit the bell icon.